कि हम मुसलमान हैं हम न्यू ईयर की जो है ना खुशी नहीं मनाते नए साल की खुशी हम नहीं मनाते हालांकि उन अक़ल के अंधों को ये नहीं पता कि साल चाहे ईसवी का हो साल चाहे हिजरी का हो दोनों हमारे हैं हिजरी हुजूर पाक लही सलाम की हिजरत के बाद शुरू हुई और ईसवी हज़रत ईसा लही सलात वाम से शुरू हुई तो दोनों तो इस्लामिक हैं गलत तो कोई चीज़ नहीं है कि जी हमने नवे साल की खुशी नहीं मनानी खुशी जिस तरह हम मनाते इस तरह मनाने भी नहीं चाहिए शुक्र अदा करने जी कि रब तला ने हमें एक और मौका ता फरमा दिया कि एक साल हमारा गुजर गया कि रब तला हम दुआ करते गए इस साल में जितना हमसे गुनाह हुए सार सबसे हम जो है ना तोबा करते हैं अगले साल हम नहीं करेंगे ये खुशी का इजहार है फिर उसके बाद दूसरी खबर और भी गर्दिश कर रही थी बहुत ज़्यादा गर्दिश की है उस खबर ने कि चौदह फरवरी के ऊपर बजाय किसी को फूल देने के उनको क्या दें हिजाब दें बजाय किसी को कुछ कहने के अपनी बहन को जाके वो लफ्ज़ बोलें तो सिर्फ मैं यहाँ पर रुक के एक तल्ख हकीकत के हिसाब से आपसे पूछना चाहूँगा कि हम जो ये चौदह फरवरी के नाम को बार बार रट्टा लगा रहे हैं और आने वाली नस्ल को बता रहे हैं तो क्या ये मैच जो है ये कोई हमारे बुजुर्ग लेके आए थे ये जो मैच हम खेलते हैं ये कोई बुजुर्ग लेके आए थे मोहम्मद बिन कासिम लेके आए थे ये भी तो उन्हीं का है ना मशगल है लगा दिया उन्होंने और मैंने खुद सुना हम इधर नमाज पढ़ रहे थे हजरत और मैं रो रहा था दिल में रो रहा था कि यार ये ये उम्मत है ये उम्मत है मोहम्मद जो अपने आप के हालात रोने रोती है इधर नमाज हो रही है और बाहर जो है ना जोर जोर से जो जो आवाजें आ रही हैं कि मैच खेल रहे हैं और पाकिस्तान जो रहा है ना जीत रहे अगर चौदह फरवरी इस्लामिक नहीं है वो है ही नहीं वो तो है ही लानत है। तो क्या मैच बुजुर्ग लेकर आए थे क्या ये लानत नहीं है मैच मैच इस्लामिक है जितना भी खेल सब खेल रहे हैं कि यह इस्लामिक है नमाज की परवाह नहीं है कुरान की परवाह नहीं है मस्जिद की परवाह नहीं है किसी चीज़ की परवाह नहीं है बस है तो इस चीज़ की है कि जी हमने ये नहीं मनाना ये करना है हमने शेर को छोड़ दिया और सवा शेर को पकड़ लिया एक गुनाह को छोड़ा दूसरे को पकड़ लिया तो हमने अच्छा काम तो नहीं किया दोनों गलत है दोनों ही गलत है दोनों को छोड़ देना चाहिए उम्मत मोहम्मदिया का हक तो ये बनता है जिस मेराज की बात हम करते हैं उस मेराज को मेराज मानकर उस पर अमल भी करना चाहिए था